पुणी कफ सिरप बदनाम उज्बेकिस्तान अभियोग पर भारत में तनाघना डॉक-1 मैक्स सिरप खाई 18 शिशुंकर मृत्यु होइतिबा अभियोग आनी उज्बेकिस्तान स्वास्थ्य मंत्रालय। ए औषधर निर्माता नोएडा स्थित मैरियन बायोटेक कंपनी उत्पादन को बंद करा जायछि। उत्तर प्रदेश ड्रग कंट्रोल एवं सीडीएससीओ टीम पहुंची तदंत आरंभ कर कफ सिरपर सैंपल निया जाई लैबोरेटरी पठा जाइथिबा सूचना दैछन्ति केंद्र स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मांडव्य। श्वासक्रिया जनित समस्या पाई 21 जन पिला डॉक-1 मैक्स सिरप खाइथिले। सेमानक मध्यरु 18 जनकर मृत्यु घटिछि। उज्बेकिस्तान रे सिरपर नमूना जांच करिबा परे एथिरे एलिथिन ग्लाइकोल थिबा जणा पड़िथिला, जहाँ विषाक्त पदार्थ बोली कहुए। यह पूर्व अक्टोबर मासरे भारतीय औषध खाई 66 जन पिलांकर मृत्यु घटिथिबा अभियोग करथिला गांबिया। देखो हमें भी अफसोस है, कहते हैं अब किस वजह से डेथ हुआ, अभी जो है गवर्नमेंट यहाँ इंक्वायरी कर रही है, अंडर इन्वेस्टिगेशन है। जो रिपोर्ट आएगी उसके बाद जो है रिपोर्ट आने के बाद जो है सही चीज़ें मालूम होंगी। हमारी तरफ से कोई प्रॉब्लम नहीं है। हमने गवर्नमेंट इंक्वायरी कर रही है, है ना, कहते हैं गवर्नमेंट का जो रिपोर्ट आएगी उस हिसाब से रिएक्ट करेंगे। सैंपल को कलेक्ट किया है। हाँ, गवर्नमेंट कर रही है, लगी प्रोसेस में लगी हुई है। हाँ जी।